नाम चढ़दी कला तेरे भाने सरबत दा। थानू पता करोना दे की हालात, आदमी कितना परेशान है, बैड तक नहीं मिल रहे हस्पतालों च। घर विच बैठे खांसी विच खाऊं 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 कर बुरा हाल है। खांसी ना लंग्स इन्फेक्शन का इन्ना ज़्यादा वध गया कि पुछो ना। अब इस खांसी से कैसे बचना, किद्दां आपां आराम आवे खांसी तो। ते मेरी एक आप जी हाथ जोड़ के बेनती है, जे तुहाडे घरां च गुरु प्रसाद है 51 बीमारी वाला ओरिजिनल, ਉਹਨੂੰ केवल तवे ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕੜਾਈ ਦੇ ਉੱਤੇ ਭੁੰਨ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪੀਸ ਲਵੋ। ਪੀਸਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 1 ਚਮਚ ਸ਼ਹਿਦ ਦਾ ਮਿਲਾ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ ਜਿਹੜਾ ਮਰੀਜ਼ ਬਿਮਾਰ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਮਰੀਜ਼ ਖਾਂਸੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ, ਬਸ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਦਿਓ 51 बीमारी वाला प्रसाद भुन के पीस के 1 चम्मच शहद का मिला के दे दो उन्होंने। बस 15 मिनटा बाद वो बिल्कुल खांसी ओदी ठीक हो जाएगी, वो शांति महसूस करेगा, ठंड महसूस करेगा और बिल्कुल आराम करेगा। इदा ही 5-6 बारी करो। बहुत जरूरी है एक दूजे की मदद करना। जे तुसी शेयर कर सकते हो, मैं तुहाडा सेवादार हाँ। मैं बेनती करदा, जे आपां किसी की मदद कर सकते हैं, ये वीडियो शेयर कर दो, ਉਹਦਾ ਭਲਾ हो जाएगा। नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाने सरबत दा।